अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। तो कैसी है मेरी यूट्यूब कम्युनिटी। तो भाई तुम्हारा शाबाश भाई आ गया है AKA नौसिखिया यूट्यूबर आपके लिए वापस नई वीडियो लेके। तो भाई आज हम आए हैं अय्याज भाई के गैरेज पे अपनी गाड़ी की सर्विस करवाने और काम करवाने। तो ये अफजल भाई हैं, ये अफजल भाई आपको बताएंगे कि भाई क्या काम करना है गाड़ी का, क्या क्या होगा। ओके, तो ये है हमारे अफजल भाई। और अफजल भाई आज क्या काम होने वाला है अपने हॉर्नेट का? चेन स्पॉकेट डालने का है, सर्विस करने का है। अच्छा, तो कौन सा वाला चेन स्पॉकेट डाल रहे हैं? होंडा। होंडा। ओके, ये देखिए चेन स्पॉकेट पूरी तरह से चला गया है। चेन पूरी आवाज़ करती थी, खड़खड़ खड़खड़ खड़खड़, और थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था। ये गाड़ी को खोल दिया है हमारी प्यारी हॉर्नेट। अभी वैसे भी सर्विस अभी तक धुली नहीं है तो भी अच्छी लगती है। अच्छा, धो देंगे तो भाई वो चमकेगी चमकेगी। अच्छा, हमको सिखा रिया है। तो भाई अफजल भाई ये देखो, ये लेके आए हैं होंडा का चेन स्पॉकेट। इसके अंदर है पूरा किट। खोलिए इसको अफजल भाई। ये है होंडा का स्पॉकेट, काफ़ी नया दिख रहा है, चमक रहा है भाई एकदम। ये चेन है, बाकी का किट है आगे की तरफ का। इसको भी खोलिए। ये नया वाला है, पूरा वाला ना दिखाओ, देख सकते हैं इसके गियर्स काफ़ी पतले हो गए घिस गए एकदम, ये मोटे हैं। ये लो कर दीजिए। तो भाइयों चेन स्पॉकेट का काम हो गया है, गाड़ी का टायर एकदम फ्री हो गया है। अभी अफजल भाई सर्विस कर रहे हैं। अफजल इसको ज़रा टायर घुमाओ, दिखाओ ज़रा हमारी कम्युनिटी को। ओए होए होए होए, एकदम मक्खन की तरह घूम रहा है